Friends, this is Vikram Prasad Balyawala in USA, but talking from Rotorua, New Zealand. We visited a boiling mud volcano area in this city, and we were shocked to see this volcano area. जो मेरे हिंदी स्पीकिंग भाई हैं, देखिए हम लोग न्यूजीलैंड आए हुए हैं और एक शहर है रोटोरुआ जो बहुत मशहूर टूरिस्ट एरिया है। इसमें बहुत सी वॉल्केनो हैं और बहुत सी वंडरफुल चीज़ें देखने लायक हैं। तो वहीं हम लोग आए हैं और हम आपको ये दिखा रहे हैं। देखिए ये जो है ये उबलता हुआ मड वॉल्केनो है और आप देख रहे हैं कि उसमें से जो मड है या कीचड़ है उसी में से खूब गर्मी की वजह से वॉल्केनो की तरह से निकल रहा है। तो हम लोगों को देख करके ये बहुत अच्छा लगा और आश्चर्य लगा, तो इसलिए हम सोचे कि हम आपको ये दिखा दें। तो आप देखिए और एंजॉय कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट। थैंक्स।